वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हस्बैंड को मेरे हाथ की हर हांडी ही बहुत पसंद है, लेकिन आज उनकी भरपूर फरमाइश पर मैंने बनाई होटलों वाली चिकन कढ़ाई। यकीन जाने इतनी लजीज बनी। तो आज ये रेसिपी मैं आपके साथ लास्ट में शेयर करूँगी। रेसिपी को आपने आखिर तक देखना है, हर स्टेप को फॉलो कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मारिया और आप देख रहे हैं मारिया फूड स्पाइसी। चूल्हे पर चढ़ा दी है हमने कढ़ाई। सबसे पहले इसमें ऐड कर देंगे 2 कप कुकिंग ऑयल। ऑयल आप हल्का फुल्का कम भी कर सकते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले ऑयल में आप डालेंगे चिकन और चिकन को तकरीबन 1 मिनट के लिए आपने मीडियम आंच पर अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। चिकन हमारे पास है 1100 ग्राम। अच्छा जी, जब भी आप चिकन पकाएं, चिकन को 1 से 2 मिनट आप सिरके वाले पानी में लाजमी डिप करके रखें, क्योंकि आजकल चिकन जो है उसमें बहुत सारी बीमारियां आ रही हैं, ठीक है जी। तो ये काम आप लाजमी कर लिया करें। चिकन 1 मिनट फ्राई करने के बाद जैसे ही चिकन का कलर चेंज हो, आपने इसके अंदर कटिंग करके टमाटर ऐड कर देने हैं। यहाँ हमारे पास है हरी मिर्ची और अदरक। इन दोनों चीज़ों को हमने अच्छी तरह से ब्लेंडर करना है, यानी कि बिल्कुल स्मूथ आप इसे ब्लेंडर करेंगे। मोटा मोटा अदरक हरी मिर्ची आपने ब्लेंडर नहीं करना। तो ये देखिए जी, अदरक हरी मिर्ची को हमने 1 कप पानी ऐड करके अच्छी तरह से ब्लेंडर कर लिया है। तो ये देखिए जी, टमाटर जो हैं अभी वो हमारे हल्के हल्के सख्त हैं। तकरीबन 4 से 5 मिनट हो चुके हैं। चिकन को एक बार हम अच्छी तरह से हिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जी अदरक हरी मिर्ची का पेस्ट। फ्लेम अब आपने मीडियम कर लेना है। ये काम आपने मीडियम और हाई फ्लेम पर ही करना है, आंच को आप स्लो नहीं रखेंगे। अदरक हरी मिर्ची डालने के बाद एक दफ़ा आपने चिकन को अच्छी तरह से हिला लेना है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होटलों वाली चिकन कढ़ाई। यकीन जाने इतनी लजीज बनेगी कि आइंदा से आप होटलों पर जाकर तो यकीनन चिकन कढ़ाई खाना पसंद ही नहीं करेंगे, क्योंकि होटलों वाली चिकन कढ़ाई आप अपने घर पर खुद ही बनाना पसंद करेंगे। तो अब हमने कढ़ाई को ढक कर रख दिया है। अब हम चलते हैं अपने सीक्रेट मसालों की तरफ। चूल्हे पर पैन चढ़ा दिया है। इसके अंदर हमने डाला है सूखा धनिया साबुत, ठीक है जी, साबुत जीरा, काले मिर्च और साथ ही हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है गोल वाले लाल मिर्च। इसको आपने तकरीबन 2 से 3 मिनट बिल्कुल स्लो आंच पर रोस्ट कर लेना है। अच्छा जी, तमाम चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए, यानी कि हम वज़न होनी चाहिए। तो ये देखिए जी, तमाम मसाले हमारे अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। जिस बर्तन में आप मसालों को रोस्ट करें ना, उसमें से फ़ौरन आप प्लेट में निकाल लें, वरना वो जो मसाले हैं वो ज़्यादा ही रोस्ट हो जाएंगे और फिर हल्की हल्की सी करवाहट पैदा करेंगे, ठीक है जी। तो यकीनन आपको यहाँ तक मेरी तमाम बातें समझ आ चुकी होंगी। तो तकरीबन 8 से 10 मिनट हो चुके हैं। टमाटरों के जो छिलके हैं वो अब इजीली रिमूव हो जाएंगे। तो इस तरह से आपने किसी भी चम्मच या चिमटे की मदद से आपने टमाटरों के जो छिलके हैं उनको अलहदा कर लेना है। ये सिंपल, आसान और मज़ेदार सी रेसिपी है। इंशाअल्लाह जब भी आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो खाने वाले एक बार ज़रूर पूछेंगे कि ये सालन आपने मंगवाया कहाँ से है। बिल्कुल सिंपल, आसान और मज़ेदार चिकन कढ़ाई की ये रेसिपी आपको और आपके घर वालों को बेहद पसंद आएगी। तो ये देखिए जी, मसाले जो थे वो ठंडे हो चुके हैं। अब हमने इनको मसालों को हल्का सा चॉप कर लेना है। अच्छा जी, आपने इनको दरदरा सा रखना है, बिल्कुल फ़ाइन जो है आपने इनको नहीं पीसना। तो ये देखिए जी, बिल्कुल दरदरा दरदरा सा, यानी कि मोटा मोटा सा मसाला हमने अच्छी तरह से पीस लिया है। तो तकरीबन चूल्हे पर चिकन को चढ़ाए हुए 15 से 16 मिनट हो चुके हैं। अब आपने इसको अच्छी तरह से हिला लेना है। टमाटर अच्छी तरह से नरम हो चुके हैं। अब आप सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे नमक और साथ ही आप इसके अंदर ऐड कर देंगे हम मसाला, जो हमने मसाला रेडी किया था। इसके अलावा आप इसके अंदर और कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे। तो तकरीबन 2 से ढाई चम्मच मैं इसके अंदर मसाला ऐड करूँगी। आप अपने चिकन के मुताबिक ही मसाले को ऐड करेंगे, ठीक है जी। तो 2.5 चम्मच मैंने इसमें मसाला ऐड किया है। फ्लेम को हम बिल्कुल हाई कर लेंगे और सालन को हल्का हल्का हम धीरे धीरे से अच्छी तरह से हिलाते रहेंगे।
तो ये देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह सालन का जो है वो ऑयल अच्छी तरह से ऊपर आ चुका है। आपने मज़ीद सालन को तकरीबन 1 से 2 मिनट इसी तरह हल्का-हल्का धीरे-धीरे हाथों से हिलाते रहना है, ताकि जो सालन है वो नीचे ना लगे। 1 से 2 मिनट चिकन की अच्छी तरह से भुनाई करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रीन चिल्लीज़ कटिंग करके। अब आपने चिकन को तकरीबन 2 से 3 मिनट बिल्कुल दम वाली आंच पर ढक के रख देना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह होटलों वाली शानदार सी चिकन कढ़ाई हमारी बनके तैयार हो चुकी है। ये रेसिपी बनाने में बेहद आसान और जायके में लाजवाब है। इंशाअल्लाह एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आपके घर के छोटे बड़े सभी अफराद को चिकन की ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी। बनाने में ये बेहद आसान है, जायके में लाजवाब है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी रेसिपी को लाजमी लाइक कर दीजिएगा। रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। फीडबैक लाजमी दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।